हेलो दोस्तों, मैं कार्तिक फ्रॉम IIT धानबाद आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल इंटीग्रेटेड लर्निंग पर, जहां हम अब तक क्वालिटी एजुकेशन पहुंचाते हैं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने अपनी लीनियर इक्वेशन सॉल्व करने की 5 मेथड डिस्कस कर ली थी, जिसमें हमने ये भी देखा था कि लीनियर इक्वेशन को ग्राफ पर कैसे प्लॉट करते हैं। इस लेक्चर में हम नेचर ऑफ सोल्यूशन को जानेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे नेचर ऑफ सॉल्यूशन। तो दोस्तों, नेचर ऑफ सॉल्यूशन 3 टाइप के होते हैं। एक होते हैं यूनिक सॉल्यूशन, जिसमें अगर आपके पास 2 लीनियर इक्वेशन है तो उसका आपके पास सिर्फ एक ही सॉल्यूशन होगा, यानी कि एक ही एक्स और एक ही वाई की वैल्यू होगी। दूसरा होता है दोस्तों इनफाइनाइट सॉल्यूशन, जिसमें आपके पास 2 लीनियर इक्वेशन के लिए एक्स और वाई की जो वैल्यू होंगी वो इनफाइनाइट होंगी। और तीसरा जो होता है दोस्तों वो होता है नो सॉल्यूशन, जिसमें आपके पास जो अगर 2 लीनियर इक्वेशन दी गई है तो उसके लिए आपके पास एक्स और वाई की वैल्यू नहीं निकलेगी, उसे कहते हैं हम नो सॉल्यूशन। तो चलिए दोस्तों, हम एक एक को इलेबोरेट करते हैं। आइए देखते हैं यूनिक सॉल्यूशन। दोस्तों, अगर आपके पास 2 इक्वेशन दी गई हो a1x प्लस b1y प्लस c1 इक्वल टू 0 और a2x प्लस b2y प्लस c2 इक्वल टू 0। तो दोस्तों, अगर आपके पास ये 2 लीनियर इक्वेशन दी गई है तो हम कैसे पता लगाएंगे कि इसका यूनिक सॉल्यूशन है। अगर दोस्तों a1 बाय a2 ये b1 बाय b2 के इक्वल नहीं होता, a1 बाय a2 ये b1 बाय b2 के इक्वल नहीं होता, समझ लीजिए इन दोनों लीनियर इक्वेशन के लिए आपके पास यूनिक सॉल्यूशन है। मतलब इसका मतलब क्या होगा, आपके पास x और y के लिए सिर्फ एक ही वैल्यू होगी, एक वैल्यू होगी दोनों के लिए। तो दोस्तों, इसे कहते हैं हम यूनिक सॉल्यूशन। तो आइए इसका एक एग्जांपल देखते हैं। मान लीजिए आपके पास इक्वेशन है x प्लस 2y प्लस 3 इक्वल टू 0 और आपके पास सेकंड इक्वेशन है 3x प्लस 4y प्लस 1 इक्वल टू 0। सो आप देख सकते हैं a1 जो है वो 1 है, b1 2 है, a2 3 है, b2 4 है। सो 1/3 a1 बाय a2 ये जो है ये 2/4 a2 बाय b2 सॉरी b1 बाय b2 सो 2/4 के इक्वल नहीं है। सो इसके लिए हमारे पास x और y का यूनिक सॉल्यूशन आएगा, मतलब x और y की हमारे पास एक ही वैल्यू आएगी। उसे हम निकाल के देखते हैं। सबसे पहले हम इसे सब्स्टिट्यूशन मेथड से करके देखेंगे। सो y को x के फॉर्म में लिख लीजिए। ये हो जाएगा y इक्वल टू -3 माइनस एक्स। हम इन दोनों वैल्यूज को राइट हैंड साइड ले आए और y को लिख देंगे हम। अगर हम इस 2 को डिनोमिनेटर में ले जाए तो ये हो जाएगा y इक्वल टू -3 माइनस एक्स अपॉन 2। अब इस y को हम सेकंड इक्वेशन में रख देंगे, जिससे ये हो जाएगा 3x प्लस 4 इंटू -3 माइनस एक्स अपॉन 2 प्लस 1 इक्वल टू 0। सो ये आ जाएगा दोस्तों 3x प्लस ये 2 ये 4 के साथ कैंसिल, ये हो जाएगा 2। सो 2x 2 इंटू -3 हो जाएगा -6 और 2 इंटू -x हो जाएगा -2x। सो प्लस 1 इक्वल टू 0। सो अब हम यहाँ देख सकते हैं 3x माइनस 2x माइनस 6 प्लस 1 इक्वल टू 0। सो ये आ जाएगा x इक्वल टू 5। अब हम ये 5 यहाँ रख देंगे। सो y आ जाएगा -3 माइनस 5/2 -8/2 -4। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास x के लिए 5 और y के लिए -4, ये दोनों एक ही वैल्यू आई है। सो ये x और y की यूनिक वैल्यूज होगी। ऐसे ही हम रिव्यू कर लेते हैं, देखते हैं। यूनिक सॉल्यूशन के लिए आपको अगर पता करना हो तो आपको पहली इक्वेशन लिखनी होगी और फिर दोनों a1 a2 b1 b2 को आइडेंटिफाई करना होगा। अगर a1 बाय a2 b1 बाय b2 के इक्वल नहीं है सो इन दोनों इक्वेशन के यूनिक सॉल्यूशन निकलेगा। चलिए आगे देखते हैं इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। दोस्तों,
अब हम देखेंगे इनफाइनाइट सॉल्यूशन। मान लीजिए आपके पास दो लीनियर इक्वेशन दी गई है, a1 x प्लस b1 y प्लस c1 और a2 x प्लस b2 y प्लस c2। अगर दोस्तों इसमें आपके पास a1 बाई a2 इज इक्वल टू b1 बाय b2 इज इक्वल टू c1 बाय c2 हो जाता है, सो ये हो जाएंगे आपका इनफाइनाइट सॉल्यूशन। इस मतलब अगर ये सेटिस्फाई करता है तो आपकी इन दोनों इक्वेशन के लिए x और y की वैल्यू इनफाइनाइट हो जाएंगी। दोस्तों आइए समझते हैं ये कैसे होगा। मान लीजिए ये रेशियोज इक्वल है, सो हम एग्जांपल ले लेते हैं x प्लस वाई प्लस 1 इक्वल टू 0 और सेकंड इक्वेशन लेंगे 2x प्लस 2y प्लस 2 इक्वल टू 0। सो दोस्तों अब हम देख सकते हैं a1 जो 1 है, b1 भी 1 है और c1 भी 1 है, a2 2 है, b2 2 है और c2 भी 2 है। अगर हम रेशियोज देखें सो a1 बाई b1 1 बाई 2, a1 बाई a2 1 बाई 2, b1 बाई b2 जो आ जाएगा वो भी आ जाएगा 1 बाई 2 और c1 बाई c2 ये भी आ जाएगा 1 बाई 2। अगर आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने की कोशिश करें तो ये आपसे सॉल्व नहीं होगी और x और y की इनफाइनाइट वैल्यूज आएंगी। देखिए मैं क्या बोलना चाहता हूँ, अगर आप y मतलब सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करना चाहें तो y हो जाएगा -1 माइनस एक्स। अब इस y को इसमें रख दीजिए, सो ये हो जाएगा 2x प्लस 2 ऑफ -1 माइनस एक्स प्लस 2 इक्वल टू 0। सो यह आ जाएगा 2x माइनस 2x -2 से मतलब 2 से -1 को मल्टीप्लाई किया आ गया -2 और 2 से -x को मल्टीप्लाई किया तो ये आ जाएगा -2x प्लस 2 इक्वल टू 0। जैसा कि आप देख सकते हैं 2x माइनस 2x कैंसल प्लस 2 माइनस 2 कैंसल 0 इक्वल टू 0 आ गया। सो आप देख सकते हैं आपके x और y दोनों की वैल्यू नहीं है। सो आप सोच रहे होंगे हम कैसे कह सकते हैं कि ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन। सो अब यहाँ आप देखिए y इक्वल टू जो दिया है वो दिया है -1 माइनस एक्स। सो आप देख सकते हैं हर एक यूनिक x के लिए एक यूनिक y की वैल्यू आएंगी, जैसा हमने लाइंस पढ़ा था। सो इसे कहते हैं हम इनफाइनाइट सॉल्यूशन, जिसमें हर x के लिए एक y की वैल्यू भी आपके पास होंगी। सो आप x, y की इनफाइनाइट पेयर्स बना सकते हैं। जैसे देख लीजिए अगर आप x को रख देते हैं 1, x को रख दिया 1, सो y क्या हो जाएगा -1 माइनस 1 ये हो जाएगा -2। ऐसे ही अगर आप x को रख देते हैं 0, सो y हो जाएगा -1 माइनस 0 वो हो जाएगा -1, सो ये हो जाएगा 0 -1। ऐसे ही आप x और y की इनफाइनाइट पेयर बना सकते हैं। सो ये होता है इनफाइनाइट सॉल्यूशन। इसे कैसे पहचानते हैं, अगर आपकी ये दो इक्वेशन दी गई है और अगर a1 बाई a2 इक्वल टू b1 बाई b2 इक्वल टू c1 बाई c2 होता है, सो उसके लिए आपके पास इस इक्वेशन की इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन आते हैं। अब हम देखते हैं नो सॉल्यूशंस। सो दोस्तों अब हम देखते हैं नो सॉल्यूशन। मान लीजिए आपके पास ये दो इक्वेशन दी गई है, अब हम कैसे पहचानेंगे नो सॉल्यूशन है। अगर दोस्तों a1 बाय a2 ये b1 बाय b2 के इक्वल हो जाता है, बट ये इक्वल नहीं होता c1 बाय c2 के, तो इस केस में आपके पास नो सॉल्यूशन आएंगे। सो देखते हैं एग्जांपल के साथ। अगर आपकी इक्वेशन दी गई है 3x प्लस 4y प्लस 6 इक्वल टू 0 और सेकंड इक्वेशन आपके पास दी गई है, सेकंड इक्वेशन लिख लेते हैं 12x प्लस 16y प्लस 7 इक्वल टू 0। सो आप देख सकते हैं आपके पास ये दो इक्वेशन दी गई। अगर आप इसके रेशियो देखें तो ये आ जाएगा a1 बाई a2 आ जाएगा 3 बाई 12 और b1 बाई b2 आ जाएगा 4 बाई 16। सो अगर हम यहाँ से कट करें तो ये आ जाएगा 1 बाई 4 और यहाँ भी हम 4 से डिवाइड कर दे दोनों ऊपर नीचे, से ये आ जाएगा 1 बाई 4। तो ये दोनों हो गए इक्वल। लेकिन आप देख सकते हैं 6 बाई 7 जो है वो इनके इक्वल नहीं है। सो ये हो गया a1 बाई a2 इज इक्वल टू b1 बाई b2, बट c1 बाई c2 इक्वल नहीं है। सो इस केस में आपके पास इन इक्वेशन के लिए कोई सॉल्यूशन नहीं आएगा। अगर आप इसे सब्स्टिट्यूशन मेथड से करना चाहें तो करके देखते हैं। सबसे पहले y को x के फॉर्म में लिख लीजिए, सो ये आ जाएगा। अगर हम 6 और 3x को राइट हैंड साइड ले जाए तो ये हो जाएगा 4y इक्वल टू -3x -6 और y आ जाएगा। इसको एक टर्म पकड़ के 4 को डिनोमिनेटर में ले जाए तो ये आ जाएगा -3x -6
अपॉन में 4। अब इस y को यहाँ रख दीजिए, सो ये आ जाएगा 12x प्लस 16 इंटू माइनस 3x माइनस 6 अपॉन 4 प्लस 7 इक्वल टू 0। अब हम इसे आगे सॉल्व करते हैं। सो ये 4 16 के साथ कट के 4 हो जाएगा, ये आ जाएगा 12x प्लस 4 इंटू माइनस 3, सो ये आ जाएगा माइनस 12x, 4 इंटू माइनस 6 ये हो जाएगा माइनस 24 प्लस 7 इक्वल टू 0। आप देख सकते हैं प्लस 12x माइनस 12x कैंसिल हो रहा है और ये यहाँ पे रॉन्ग आ रहा है, ये आ जाएगा माइनस 24 प्लस 7, ये आ जाएगा माइनस 17 इक्वल टू 0। ये देखिए ये रॉन्ग आ रहा है। इससे आप समझ सकते हैं कि आप इसमें x और y की वैल्यू नहीं निकाल सकते अगर आप किसी भी मेथड से सॉल्व करने की कोशिश भी करें तो। सो इसे कहते हैं नो सॉल्यूशन। दोस्तों आप अगर ध्यान से देखें, अगर a1/a2 और b1/b2 इक्वल हो जाते हैं, सो ये दो इक्वेशन अगर लाइन को रिप्रेजेंट करती है, सो ये पैरेलल लाइंस हो जाएंगी। मतलब हम क्या कह रहे हैं, अगर ये ग्राफ है और आप सोचें कि अगर ये एक लाइन है और ये दूसरी लाइन उसके पैरेलल है, सो आप देख सकते हैं ये लाइन कभी मीट नहीं करेंगी। सो ना आपका कभी कॉमन पॉइंट बनेगा, ना आपको x और y की कभी वैल्यू मिलेगी। सो ऐसे ही हम बाकी मेथड्स के लिए भी सोच सकते हैं। सो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले लेक्चर में हम कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स देखेंगे और कुछ और क्वेश्चंस देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।